दोस्तों एक बार फिर स्वागत है भाई आप सभी का एक नई वीडियो के साथ। तो भाई जैसा कि आप सभी देख रहे हैं कि आपके सामने BS3 इंजन है और ये गाड़ी हमारे पास चल के आई है खुद। और इस गाड़ी के अंदर क्या कमी है कि इस गाड़ी की आवाज़ चेंज हो गई है। और जो हमारे मिस्त्री जी है ये बता रहे हैं कि गाड़ी के अंदर जो स्लीव किट होती है, रिंग पिस्टन होते हैं, पिस्टन का लॉक निकल चुका है जिसकी वजह से गाड़ी की आवाज़ चेंज हो चुकी है। तो भाई आज एक्सपीरियंस की बात है कि गाड़ी की आवाज़ देख के ही क्या मिस्त्री बता सकता है गाड़ी के अंदर क्या फॉल्ट हो सकता है। तो आप इस वीडियो में एंड तक बने रहे। मिस्त्री जी आप कंफर्म होगी इसका पिस्टन लॉक निकला हुआ है? जैसे आवाज़ तो ये कुछ टप्पा वगैरह लगता हो, गियर की भी हो सकती थी, काफ़ी जगह से आवाज़ आ सकती है। ऐसा क्या आइडिया लगाया है आपने कि ये आवाज़ पिस्टन लॉक निकला हुआ है? किसका चल रहा है? किस चीज़ के किसके लग रही थी? अच्छा ये इस चीज़ की आवाज़ थी। तो भाई मिस्त्री जी का कहना है कि जो आवाज़ हो रही थी वो गजन पिन हमारी जो होती है, जो पिस्टन और कनेक्टर रॉड को जोड़ती है, वो घिसके चल रही है स्लीव के अंदर और उसका लॉक निकलने की वजह से वो घिसके चलती है। तो आप इस वीडियो में प्रॉपर बने रहना। अभी देखते हैं भाई एक्सपीरियंस बोलता है ये क्या रहता है, क्योंकि काम का तजुर्बा ही बोलता है मिस्त्री लाइन में। तो आज देखते हैं कि 100% ये सही निकले या गलत निकले हैं। आप इस वीडियो में एंड तक बने रहना भाई। कोई एडिटिंग नहीं करेंगे, कोई सीन कट नहीं करेंगे, लाइव आपको दिखाएंगे। नोजल बाहर निकाल दिया है, हेड स्टड खोल देंगे। तो भी हेड के चारों स्टड खोल दिए और तोते निकाल देंगे बाहर और फिर हेड निकालेंगे भाई। आप वीडियो में एंड तक बने रहना, कोई भी हम सीन कट नहीं करेंगे। आज इनकी एक्सपीरियंस देखेंगे, मिस्त्री जी का एक्सपीरियंस कैसा रहता है क्या नहीं। तो भी टप्पा निकाल दिया। और ये किस चीज़ के नट हो मिस्त्री जी? इस साइड हेड के नट होंगे या नहीं? ये भी हेड के नट है, इनको निकाल देंगे। तो ये प्रॉपर सभी नट बोल्ट हमने खोल दिए हैं, तोते वगैरह निकाल दिए हैं और एक बार इसका हेड निकालेंगे भाई साथ के साथ। अब चल फिर ये निकाल दे इस साइड, तुम्हारा चोट आराम आराम दे। निकल गया बस निकल गया। शाबाश मिस्त्री जी मान गए। तो भी हेड निकाल दिया इसका बाहर है। पिस्टन आ गया ऊपर, क्या आ गया, क्या हट गया, इसका हट गया। आवाज तो भाई पकड़ी है जो घिसा था। बिल्कुल सही बात भाई, इसका लॉक निकला है, पिस्टन टूट के स्लीव का घिसा जिस चीज की आवाज थी। मिस्त्री जी आप तो लॉक कह रहे थे कि लॉक पिस्टन टूट के घिसा थे, वैसे इस तरीका था जिसकी इसकी आवाज होगा। अच्छा मतलब स्लीव घिस रही थी तो या तो पिस्टन टूट चुका था या फिर लॉक निकल जाता है। तो मिस्त्री जी ने बताया था कि इसका लॉक निकला हुआ जिसकी वजह से गजन पिन स्लीव के घिस रही है, लेकिन लॉक पिस्टन घिसा था भी वो। हाँ तो वही थी, मतलब आवाज वही थी, ये पिस्टन टूट के घिस रहा था। तो भाई वही बात है, एक्सपीरियंस बोलता है। एक्सपीरियंस से ये बताया गया था कि स्लीव के अंदर कुछ घिस रहा है, जैसे गजन पिन घिस रही होगी, लेकिन इसके अंदर पिस्टन टूट के वो पिस्टन घिस रहा था। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से रेगुलर जुड़े रहे, क्योंकि इस चैनल पर भाई दोस्तों जेन्युइन ही हम वीडियो लेकर आते, कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाते।